Hello everyone, how are you all? I hope you all are fine. This is your maths lecture of grade 3rd. As you can see here on board also it is written, this is your maths lecture of grade 3rd. And here we are discussing chapter number 5. Here we are discussing chapter number 5 and name of chapter is Shapes and Designs. Name of chapter is Shapes and Designs. In this chapter, one video we have already done, and in this chapter we have discussed about different types of lines, curves, and we have also learned that shapes are made with the help of lines and curves. Now students, after that we have discussed about shapes like 3D shapes and 2D shapes, that also we have discussed. And there we have discussed that 2D shapes are the shapes which have length and breadth. We cannot hold them, we cannot put any item inside them. And 3D shapes are the shapes those who are having length, width and height. Okay, and there I have given you many examples. Now here today, and after that yesterday, in previous video we have discussed many questions that is given in your book and we have solved that. So now today again we have to solve our test book only, and there in test book we have discussed in previous video till page number 65. So today you have to open page number 66. Kindly open page number 66. In page number 66 beta of your maths book, it is given 10 gram. It is given 10 gram. T-A-N-G-R-A-M. It is given 10 gram. T-A-N-G-R-A-M. 10 gram. Now from here one question arises that what is 10 gram? So, beta, I hope that you all have played with puzzles, right? जो पजल आते हैं ना, ऐसे जिसको आप पजल जो आते हैं हमारे, जिसे आप ऐसे टर्न करके उन्हें प्रॉपर फिर दोबारा से अरेंज कर देते हैं. यस, सो सच टाइप ऑफ पजल्स आर कॉल्ड 10 ग्राम, जिसमें डिफरेंट शेप्स होते हैं और आप उसको अरेंज करके फिर एक प्रॉपर शेप बनाते, तो दैट आर कॉल्ड 10 ग्राम्स. नाउ सी, कम इन पेज नंबर 67. ओके, पेज नंबर 67, हियर सम क्वेश्चंस आर गिवन रिलेटेड टू 10 ग्राम. So let's solve question number 1. What it is saying, let's see. How many triangles do you have in your set? Are all of them equal in size? Find out. Now see, before from where we can do this question. Dekhiye, ye aapka 10 gram wala page hai, right? This is 10 gram and this is page where some questions are given. Okay, now in this 10 gram इट इज गिविंग अस सम डेटा. ओके, ये कुछ डेटा दे रहा है और उस डेटा के अकॉर्डिंग ये हमसे यहाँ पे क्वेश्चंस पूछ रहा है. तो हमने ये जो डेटा में देखा, ये 10 ग्राम को क्या कह रहा है? इट इज लाइक चाइनीज पजल. फ्रॉम द पीसेज ऑफ 10 ग्राम वी कैन मेक मेनी शेप्स ऑफ एनिमल्स, पीपल्स एंड थिंग. दिस यू ऑल नो, आप समझ गए होंगे आई होप, जो इस तरीके से मैंने आपको बताया. नाउ अब देखिए, इसमें ना बेटा, इसने एक हमें 10 ग्राम का फिगर दिया है इस तरीके से. सी लाइक दिस, सो यू कैन सी हियर, ये जो 10 ग्राम है, ये 10 ग्राम जो है डिफरेंट पीसेस इसमें है. इट इज ऑलमोस्ट, इट इज हैविंग 5 पीसेस. अब हमें क्या करना है, इन्हीं 5 पीसेस से रिलेटेड वर्क करना है. ओके, सो नाउ कम इन पेज नंबर 67, हियर क्वेश्चंस आर गिवन, लेट्स डिस्कस दिस क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 1, How many triangles do you have in your set? Are all of them equal in size? Find out. ठीक है, ये क्या कह रहा है आपसे कि हमारे जो सेट दिया है, जो 5 10 ग्राम्स का सेट दिया है, उसमें से कितने ट्राइंगल्स आपके उस सेट में, कितने ट्राइंगल्स हैं और क्या वो ट्राइंगल्स
आपके इक्वल हैं या नहीं हैं। सो फॉर दिस वन वी कैन सी फाइंड आउट थ्री ट्राइंगल्स आर देयर। व्हाट आंसर यू विल राइट? आंसर वन। व्हाट यू विल राइट? थ्री ट्राइंगल्स। थ्री ट्राइंगल्स। थ्री ट्राइंगल्स आर देयर एंड देन पुट कॉमा देयर एंड राइट टू आर इक्वल। टू आर इक्वल। ओके, three triangles are there in that set and two are equal. This week you can check from that diagram. Okay, जो tangram का diagram दिया है जहाँ पे five pieces हैं, आप वहाँ पे compare कर सकते हैं. You will find that three triangles are there और जिसमें से हमारे दो equal भी हैं. Now come in question number second. Use the two small triangles in the tangram set to get following shapes. अब इसने कुछ शेप्स दिए हैं, राइट? सी आई एम टेलिंग यू, सपोज ये क्या कह रहा है कि यहाँ पे इसने कुछ शेप्स दिए हैं। यू कैन सी हियर दीज आर द शेप्स। अब ये शेप्स दिए हैं और ये हमसे क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि जो ये टेंग्राम में जो टाइल्स, ये जो हमारे टेंग्राम में पीसेस लगे हुए हैं, इनमें से कौन से पीसेस को हम मिला करके, इनमें से कौन से पीसेस को हम यूनाइट करके इस तरीके के शेप बना सकते हैं। ओके, सो हियर सी आंसर सेकेंड। आंसर सेकेंड हियर फर्स्ट वन इज गिवन, दिस इज स्क्वायर। ओके, दिस इज स्क्वायर। अब अगर हम इस स्क्वायर में देखें तो हमारे पास ये स्क्वायर कैसे बनेगा? सो वी कैन सी कि जो हमारा टेंग्राम में सेकंड नंबर का पीस है, जो सेकंड नंबर का पीस है वो क्या है? यू कैन सी हियर, जो सेकंड नंबर का पीस है वो हमारा ट्राइंगल है। एंड देन वी हैव फिफ्थ नंबर पीस, वो भी क्या है? ट्राइंगल है। तो अगर हम ऐसे दो ट्राइंगल्स को मिलाते हैं तो हमारा क्या बन जाता है? स्क्वायर। कैसे होता है देखिए, ये एक स्क्वायर है। अब ये स्क्वायर बना कैसे? इमेजिन सपोज दिस स्क्वायर इज मेड अप ऑफ टू ट्राइंगल्स। कैसे पता चलेगा हमें? दिस इज वन ट्राइंगल एंड दिस इज अनदर ट्राइंगल। ओके, दिस इज अनदर ट्राइंगल। तो इस तरीके से अगर हम दो ट्राइंगल्स को मिलाते हैं, यू कैन इमेजिन लाइक दिस। नाउ सी, इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो ये दो ट्राइंगल्स हो गए। ये दो ट्राइंगल्स मिले तो हमारा क्या बन गया? स्क्वायर बन गया। सो इट इज आस्किंग कि कौन से ऐसे ट्राइंगल्स हैं या ऐसे कौन से शेप्स हैं उस टेंग्राम में से जिन्हें जब आप मिलाएंगे तो स्क्वायर बन जाएगा। तो इसका आंसर हमें क्या लिखना है? सेकेंड एंड फाइव। कौन से टेंग्राम, कौन से शेप्स हैं? सेकेंड नंबर शेप एंड फाइव फिफ्थ नंबर शेप, राइट? क्योंकि सेकेंड एंड फिफ्थ दोनों ही हमारे ट्राइंगल दिए हैं। ओके, सो यू कैन राइट लाइक दिस, सेकेंड एंड फिफ्थ। नाउ आफ्टर दैट, दिस इज फर्स्ट वन ऑफ सेकेंड। जो पहला हमारा फिगर दिया है वो ये हो गया। नाउ कमिंग सेकेंड फिगर, इट इज गिवन लाइक दिस, दिस इज वन ट्राइंगल। नाउ अगेन इट इज आस्किंग कि हाउ यू कैन मेक सच, कैन यू मेक सच टाइप ऑफ ट्राइंगल, इट इज आस्किंग। नाउ सी अगेन, वी कैन यूनाइट दीज टू ट्राइंगल्स। अगर हम इन दो ट्राइंगल्स को फिर से मिलाते हैं, किसको? टू एंड फाइव को, तो हमारा क्या बन जाता है? इस तरीके का शेप। अब कैसे मिलाएंगे ये देखिए, ये क्या किया मैंने, सपोज ये हाफ वाला ट्राइंगल ये हो गया, इधर साइड से ये दूसरा ट्राइंगल रख दिया मैंने ये। अब इन दोनों को मिलाया तो हमारा क्या बन गया? ये वाला ट्राइंगल बन गया। आई होप यू आर गेटिंग दिस। ये जो हमारा सेकेंड नंबर और फिफ्थ नंबर वाला ट्राइंगल जो टेंग्राम के सेट में दिया है, उन दोनों ट्राइंगल को जब हम यूनाइट करते हैं, देन वी आर एबल टू मेक दिस ट्राइंगल, देन वी आर एबल टू मेक दिस ट्राइंगल। ओके, नाउ सिमिलरली वी हैव अनदर शेप एंड दैट शेप इज, नाउ आई होप दिस यू हैव डन, सॉरी लेट मी ट्राई हियर। Now another one is, this is like this. This shape is there. अब हम ये shape कैसे बनाएंगे? फिर imagine करिए same tangram set 2 and 5. When we will take 2 and 5 and we will join them again, you will get such type of shape. कैसे पता चला? ये देखिए, अगर आप इसको ऐसे बीच से कट करते हैं, triangle बनता है। It means अगर हम इस तरीके से एक triangle को रखेंगे और फिर हम इस तरीके से दूसरे ट्राइंगल को रखेंगे तो जो हमारा शेप बन जाएगा वो इसी तरीके से बन जाएगा। ओके,
ये मैं थोड़ा सा रुक जाइए, ये हो गया और फिर यहाँ से इसका बेस लेके ऐसे रख देंगे ये, तो आपको क्या शेप मिल गया, इस तरीके का शेप मिल गया। ओके तो इसमें भी हमारा आंसर क्या आएगा, 2 and 5, क्या आ जाएगा 2 and 5। सो इन क्वेश्चन नंबर 2 व्हाट वी हैव फाउंड दैट व्हाटएवर द shapes are given, we are able to make that shape by joining 10 gram 2 and 5. 10 gram shapes that are given there in that set, by joining 10 gram shape 2 and 5, we are able to make these shapes. Okay. Now, question number 4 and 5. Right now, leave that. Okay. Now we are going to do. See now, the 7-piece 10-gram, as you have solved 5-piece 10-gram questions, here written question number 4 and 5, right now we are not doing, kindly leave this and come in the 7-piece 10-gram, okay? This is 7-piece 10-gram, right now you have solved 5-piece 10-gram, now here 7-piece 10-gram is given. So, in this 7-piece 10-gram, now what it is saying, similarly so many shapes are given in this 10-gram, as you can also see in your book. Now, here one question is given in page number 68. One question is given in page number 68 and that is, see this one part is a question, okay? This one part is a question and what we are saying, now try making the following shapes using only the pieces written here. Theek hai? Let me rub this. Let me erase. So now what it is asking is, earlier you have solved one question of 10 gram, now this question is not new for you. So, क्या कह रहा है वो जो 10 gram में set दिए हैं उसमें 7 sets का जो type 10 gram दिया है वो 7 sets के 10 gram में different shapes है. अब ये आपको particular shape बनाने को तो कह रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको ये भी बता रहा है कि आपको उसमें से कौन सा shape use करना है. So that we have to see here, okay? So what it is saying, now try making following shapes using only the pieces written here. Okay, so first one is use only triangles. First one में वो क्या कह रहा है, use only triangles. अब सिर्फ triangles को use करने को कह रहा है. Okay, and the given shape is hexagon and the given shape is hexagon like this. Okay, now अब थोड़ा सा imagine करिए कि वहाँ पे triangles दिए हैं हमारे 10 gram के, ठीक है, different shapes के triangles हैं, you can see किस किस shape के triangles दिए गए हैं, and now we have to use that only triangles to make the shape. So I am telling you how we can make this. Okay. See, suppose this is one triangle. Okay, suppose हमने यहाँ पे एक triangle रख दिया. Like this, wait, it is not proper. Let me make it again. Like this. Now see, suppose this is one triangle. अब देखिए, ये समझ में आ गया ना आपको? It means जब हम ऐसा एक triangle रखेंगे तो यू corner बन जाएगा. Then we have another triangle. अगर हम यहां से इस तरीके से एक triangle रख दें तो इतना space cover हो गया. Okay, then again we can put one triangle from this side. इस side से भी एक triangle रखा, फिर से इस तरीके के shape का एक triangle रख दिया. See, if you are unable to understand, no need to worry. मैं और clearly आपको बता रही हूँ. ये चीज आपको समझ में आ गई. अब देखिए, now I will show you the particular pieces that we have used in this diagram. Okay, now see, here we have used first this type of triangle. Okay, पहले हमने इस तरीके के ट्राइंगल का यूज किया है, इस कॉर्नर पे भी हमने इस तरीके के ट्राइंगल का यूज किया है. Now ये समझ में आ गया. फिर हमने क्या किया, एक ऐसा वाला ट्राइंगल यूज किया है दिस, और इधर साइड भी हमने इसी तरीके के ट्राइंगल को ऐसे अपोजिट रख दिया है.
ये अब जब हम इन सारे ट्राइंगल्स को ज्वाइन करेंगे एट दैट टाइम वी विल गेट अगेन द सेम शेप लाइक दिस. इन दिस वे वी आर गेटिंग द सेम शेप. ये देख लीजिए, ये दिस एंड दिस एंड दिस. ओके, तो ये सारे ट्राइंगल्स को जब हमने ज्वाइन किया इन दिस टाइप ऑफ शेप वी आर गेटिंग. नाउ यूज पीसेस 1, 2 एंड 3. अब देखिए इन क्वेश्चन नंबर सेकंड इसने क्या बोल दिया है, इसने क्लियरली बोल दिया है आपको कौन कौन से पीसेस यूज करने हैं. 1, 2, 3 एंड 5. 1, 2, 3 एंड 5. क्लियरली वो बता रहा है आपको कि आपने 1, 2, 3 एंड 5 वाला यूज करना है. अब देखिए हमारे पास जो शेप है वो क्या है, एक रेक्टेंगल है. रेक्टेंगल है एंड आई एम टेलिंग यू अबाउट द शेप ऑफ 1, 2, 3 एंड 5. आप लोग क्या कर सकते हैं, पेज टर्न करके आप टेंग्राम जो सेट दिया है इस सेट में आप चेक कर सकते हैं कि 1 वाले शेप का ट्राइंगल कैसा है, फिर उसने क्या बोला है 2, 2 वाले शेप में क्या दिया है, फिर 3 वाले में शेप में क्या बनाया है. इन दिस वे यू कैन ट्राई. ओके, सो हियर आई एम टेलिंग यू दैट हाउ टू मेक दिस ट्राइंगल विद द हेल्प, सॉरी दिस रेक्टेंगल विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट पीसेस गिवन हियर. ओके, नाउ सी वी कैन यूज 1 पीस लाइक दिस, अनदर पीस वी कैन यूज लाइक दिस. Now then another piece we can use like this. I will also tell you the numbers, you can tally from there. And another piece we can use like this type. Okay, ये क्या है, ये वो different pieces हैं जो 10 ग्राम set में दिए हैं जिन्हें हमने यहाँ पे लिया है और इन सारे pieces को join करके इन सारे पीसेस को ज्वाइन करके वी आर गेटिंग दिस रेक्टेंगल. नाउ सी 1, 2, 3 एंड 5 कहा था, यहाँ पे 4 शेप्स के बारे में कहा था, वी हैव टेकन 4. नाउ इफ यू वांट टू नो विच वन इज फर्स्ट विच वन इज सेकंड दैट आल्सो आई एम गोइंग टू टेल यू, नो नीड टू वरी. ओके, ये भी बता देती हूँ. देखिए जो आपका पूरा वाला ट्राइंगल है दिस इज फर्स्ट वन एंड देन जो रेक्टेंगल आपको दिया है दिस इज सी दिस वन इज सेकेंड, ये सेकेंड आपका पीस है एंड देन दिस वन इज फिफ्थ, दिस वन इज फिफ्थ, और यू कैन से दिस वन इज फर्स्ट एंड दिस वन इज फिफ्थ, इसको फिफ्थ ले लीजिए, फिफ्थ में बैटर ये दिया है. एंड देन वी हैव वन मोर शेप दैट इज सेकेंड एंड हियर दिस वन इज सेकेंड एंड थर्ड. This is second and third. ये पूरा second and third means second में particular ये है और जब हम second and third को join करते हैं तो इस तरीके से shape आता है. So see 1, 2, 3 and 5 it has said, but we get 1, 2, 3 and 5. अगर आप इसको सिर्फ 3 भी लिख देंगे then also it is correct or either it is forming by joining 2 and 3. Okay, so in this way when we have taken these all pieces and we are joining them. Now here you can see हम कैसे join कर रहे हैं. Okay, this is rectangle. ये आपका rectangle है और इस rectangle को जब हम join करें, देखिए this is your first triangle, ये वाला आ गया. After that this is your another triangle, 5 वाला आ गया. Then this is your second वाला and the area that is left it is of third. In this way it is formed. इस तरीके से ये rectangle हमारा बना है. I hope now you are able to understand. Similarly, now in third one, अब इसी तरीके से इन्होंने हमें third दिया है. In third it is saying that use only two triangles. Use only two triangles. ठीक है, सिर्फ 2 triangles use करने के लिए कह रहा है. This is very easy now. आप इतने solve कर चुके हैं 10 ग्राम की कि आपसे बड़ी आसानी से हो जाएगा. शेप क्या है, स्क्वायर है. अब आप एक को पता है हम एक स्क्वायर कैसे बना सकते हैं, व्हेन वी आर जॉइनिंग 2 ट्राइंगल्स वी आर एबल टू मेक अ शेप ऑफ एन स्क्वायर. कैसे, सॉरी शेप ऑफ अ स्क्वायर लाइक दिस दिस दिस. ये देखिए इट मींस ये कैसे बना, ये ऐसे बना. ये इस तरीके से आपने एक ट्राइंगल लिया था एंड इन दिस वे यू हैव टेकन अनदर ट्राइंगल
And when you have joined these triangles, we are again able to make a square. ये इस तरीके से बना है. Okay? Now similarly use pieces 1, 2, 3, 4 and 5. अब दूसरा भी square दिया है. Here question is given use pieces 1, 2, 3, 4 and 5. So that is homework. जो ये fourth वाला दिया है, ये homework है. And here now you will try by yourself how you can make this shape by using these different pieces. Okay? ये आपको फोर्थ वाले में भी क्या करना है, स्क्वायर बनाना है. स्क्वायर को ज्वाइन करके देखना है डिफरेंट फॉर्म डिफरेंट टेनग्राम के सेट्स उसने बताए हैं. विच विच सेट्स यू कैन यूज फॉर मेकिंग दिस स्क्वायर. सो व्हाट आर दीज सेट्स, 1, 2, 3, 4 एंड 5. 1, 2, 3, 4 एंड 5 ये डिफरेंट शेप्स हैं उस सेट्स के जिनको यूज करके आपको ये स्क्वायर बनाना है. Now this is homework. This is homework. Why I am saying this is homework? So that you can use your creative mind for making this square. And kindly do that. When you will try this square, you will get very interest in solving this. Okay? Now kindly come in page number 69. Now in page number 69, here one pattern is given. This you can see some patterns are given. Now let's discuss about this. What it is saying, waving patterns. Okay, waving patterns. Now see यहाँ पे क्या है बेटा, ये जो different patterns हैं, ये patterns आपको कहाँ देखने को मिलते हैं? You can see these patterns in your bed sheets and in your mother's shawl, in sarees and in so many places जो हमारे घर में गलीचे होते हैं, there also you can see these all things. तो ये ऐसे पैटर्न्स बने होते हैं ना. यस, तो ये वही पैटर्न्स हैं. इफ यू हैव नॉट फोकस्ड अर्लियर, फ्रॉम टुडे ट्राई टू फोकस दिस. यू विल फाइंड सच टाइप ऑफ पैटर्न्स मेनी वेयर एट योर होम. ओके, नाउ सी व्हाट इट इज आस्किंग. क्वेश्चन नंबर 1, आई होप दिस यू ऑल हैव डन, सो आई एम इरेजिंग दिस. Now here we are going to solve question number 1 of page number 69. Page number 69, first one. Okay, what it is asking? Which geometrical shapes? Again you can see these are the geometrical shapes and we have to discuss about these shapes. Okay, so which geometrical shapes can you identify in these borders? Draw them in your notebook. Simply we are going to just write which geometrical shapes we are able to see in this pattern. आपको कौन कौन से दिख रहे हैं, हमें देखिए यहाँ पे क्या दिख रहा है. इसके आंसर हम लिख सकते हैं सर्कल वेरी इजिली, CIRCLE. दिस यू कैन ऑल्सो सी देयर क्लियरली. सर्कल वी कैन सी, आफ्टर दैट वी कैन सी स्क्वायर, वी आर एबल टू सी देयर राइट. स्क्वायर दिख रहा है, सर्कल दिख रहा है. एंड इफ यू वॉन्ट टू से मोर, यू कैन राइट हेक्सागन दिख रहा है. एच ई एक्स ए जी ओ एन, हेक्सागन मीन्स जिनके सिक्स फेसेस होते हैं, जो ये वाला होता है बेटा. राइट नाउ वी हैव ऑलरेडी डन वन क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस हेक्सागन. ओके, नाउ आफ्टर दैट इन क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट इट इज आस्किंग, इज एनी शेप रिपीटिंग इन अ पर्टिकुलर पैटर्न. विच वन, अब इनमें कौन सा ऐसा शेप है जो रिपीट हो रहा है. सो यू कैन सी वेरी इजिली फ्रॉम दिस फिगर, फ्रॉम दिस वेविंग पैटर्न, यू विल फाइंड वेरी इजिली. एक तो हमारा सर्कल जितने हैं वो रिपीट हो रहे हैं, यू कैन सी क्लियरली सारे सर्कल रिपीट हो रहे हैं. इफ यू विल फाइंड ये शेप किससे बना है, दिस इज ऑल्सो मेड फ्रॉम स्क्वायर, तो स्क्वायर भी रिपीट हो रहा है. सो यू कैन राइट वेरी इजिली दैट is any shape repeating in a particular pattern. First you have to write yes and then you can write the name of that shapes. Which one? First yes and after that circle and square. Circle and square. Now after that question number 3, are the shapes made of, अब ये पूछ रहा है जो shapes हैं किसके बने हुए हैं. Are the shapes made of curved lines, straight lines or both curved and straight lines? तो बेटा ये जितने भी shapes हैं हमारे किसके बने हुए हैं? These shapes are made from both
curved as well as straight lines. So we will put tick in third one. Third one is the correct answer, and that is curved and straight line. C-U-R-V-E-D, curved and straight line. Straight line. Now, come in page number 70. Come in page number 70, and here some flower patterns are given. Okay, this is page number 70, and here you can see flower patterns. Ab dekhiye, you are very familiar with this flower patterns. Flower patterns means wo pattern jo aapko flower mein dikhte hain. Ab thoda sa try to think over it ki aapne aise patterns kahan kahan dekhe hain. Maybe you have the same type of pattern at your home also. आपके घर पे भी हो सकता है सेम पैटर्न फ्लोर का. यू कैन चेक, ट्राई टू थिंक कि जब आप स्कूल जाते थे उस टाइम पे जब आप चलते थे तो वहां पे अगर कुछ टाइल्स लगे थे तो उनका फ्लोर का कैसा पैटर्न था. यस, वी आर टॉकिंग अबाउट दैट टाइप ऑफ पैटर्न्स, राइट. तो क्या है, हियर सम डिफरेंट फ्लोर पैटर्न्स आर गिवन. ओके, यू कैन सी दैट दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ शेप्स. ये क्या है, डिफरेंट टाइप्स के शेप्स से हमारा फ्लोर पैटर्न बना होता है. नाउ हियर सी दैट क्वेश्चन नंबर सेकंड, पेज नंबर 71, क्वेश्चन नंबर सेकंड. व्हाट यू हैव टू डू इन दिस पेज नंबर 71, क्वेश्चन नंबर सेकंड हियर. But you have to do the same thing you have to make, and I hope that you all can do it very easily. This is so easy, right? आपको बिल्कुल इसी pattern को follow करते हुए इसे यहाँ तक complete करना है. This is your homework. Now turn and come in page number 72. In page number 72, again the same thing is there. One pattern is given. Complete this pattern. Question number 3 in of page number 72. Question number 3. Complete this pattern. Compare it with pattern on page 70, which also uses 6-sided shapes. What is the difference between the two? See, you have to do only the thing in this question is that you have to complete this pattern. आपने सिर्फ इस pattern को complete करना है इसी तरीके से shapes बना करके. Okay? Rest thing no need to do, just do this only. Now come in question number 4. Khushbu and Haris live in Agra. One day they went to see the Taj Mahal. The floor had the pattern shown below. अब देखिए ये क्या कह रहा है कि दो बच्चे थे जो आगरा गए और वहां उन्होंने इस तरीके का पैटर्न देखा फ्लोर का, राइट. अब देखिए ये दोनों के बीच में बात हो रही है. देयर इज वन गर्ल एंड वन बॉय. गर्ल इज सेइंग I can see two different tiles in this pattern. Girl क्या कह रही है कि मैं एक pattern के दो different tiles देख सकती हूँ. और boy कह रहा है I think only one type of tile has been used. अब देखिए फिर से दोबारा से focus करिए. इस shape में ये tiles हैं floor के. Okay, इस तरीके से arrange करे गए हैं. अब girl क्या कह रही है कि ये एक ही shape के दो अलग अलग type के tiles हैं. और boy क्या कह रहा है कि मुझे ऐसा लगता है कि ये एक ही टाइल है, ठीक है, जिसे क्या किया है उन्होंने, एक ही टाइल यूज किया है. नाउ व्हाट डू यू थिंक, डिस्कस विद योर फ्रेंड, राइट. सो फॉर दिस आई एम टेलिंग यू, जस्ट थिंक. देखिए बेटा इसमें क्या है, जो टाइल का शेप है वो क्या है, फिर से हेक्सागन है हमारा, राइट. सो जो ऐसे अरेंज है वो भी हेक्सागन है, जो ऐसे अरेंज है वो भी हेक्सागन है, जो फिर अगेन ऐसे अरेंज है वो भी हेक्सागन है, जो फिर इस तरीके से अरेंज है वो भी हेक्सागन है. ओके, सो इन दिस वे क्या हो रहा है. नाउ व्हाट डू यू थिंक, क्या ये दोनों टाइल्स अलग अलग हैं? नो, दीज आर सेम. दीज ऑल टाइल्स आर सेम. ये सारे टाइल्स बिल्कुल सेम है और इनका एक सिंपल सा शेप है दिस. तो फिर अब ये हमें अलग अलग क्यों लग रहे हैं? बिकॉज Once they are kept vertically, then horizontally, then vertically, then horizontally. एक बार उनको ऐसे vertical way में रखा गया, एक बार horizontally रखा गया, फिर vertical रखा गया, फिर horizontal रखा गया.
दिस इज ऑनली द डिफरेंस, बाकी शेप सारे सेम है. सो व्हाट डू यू थिंक, डिस्कस विद योर फ्रेंड्स. सो हियर यू विल राइट सिंपली दैट दे आर ऑफ सेम टाइप एंड अरेंज्ड हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली. क्या लिखेंगे, ऑल टाइल्स आर सेम बट अरेंज्ड वर्टिकली एंड हॉरिजॉन्टली. सारे टाइल सेम हैं लेकिन कैसे अरेंज करे गए हैं, वर्टिकली एंड हॉरिजॉन्टली. नाउ नाउ कम इन पेज नंबर 73. In 73 the styling time is there and in this styling time just you have to do color here, okay? In this chapter nothing more is there, doing color or making shapes is there, okay? And the rest important things I have already explained in previous video. Now come in page number 74. In page number 74 treasure hunt. This is page number 74 treasure hunt, and for this question listen carefully, one map is given here. Now this I am giving you homework. Page number 74 is your homework, and what you have to do here in this page, in page number 74 some story type things are written or you can say direction is given. यहाँ पे कुछ directions दिए गए हैं page number 74 में जिन्हें आप read करेंगे, and then the map that is given in page number 75 उस map में move करेंगे. ठीक है, जो ये इस तरीके से कुछ मैप दिया गया है हमें, वहां पे आपको कैसे मूव करना है, वो सारे जो आपके इंस्ट्रक्शंस हैं वो पेज नंबर 74 में दिए गए हैं. सो इट इज वेरी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी. आप क्या करेंगे, सॉरी, पेज नंबर 74 से सारे इंस्ट्रक्शंस पढ़ेंगे वन बाय वन, एंड पेज नंबर 75 में जैसे इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं वैसे मूव करेंगे, राइट? सो यू विल able to solve this and you will also get interest in this, okay? So students, here today we have completed our chapter number 5, shapes and design, and we have also solved this full chapter in our maths book also, okay? Now kindly solve all the discussed question of this video in your maths book and open the given PDF that I am providing you. Kindly open that PDF and do the given work in your maths notebook. Okay? I hope that you are able to understand about shapes and designs. Thank you and have a nice day ahead.